जब हम आइस पर लिक्विड डालते हैं तो आइस से वो क्रैकलिंग साउंड क्यों आती है? आपने तो देखा होगा कि जब हम आइस वाली ड्रिंक पीते हैं तो आइस से छन छन की आवाज सुनाई देती है, या फिर जब हम किसी फ्रोजन लेक पर चलते हैं तो आइस को बूम बूम की आवाज आती है। ये सब क्यों होता है? इसका जवाब है डिफरेंशियल एक्सपेंशन। जी हाँ, इसका मतलब है कि जब दो अलग अलग टेम्परेचर वाली चीजें एक दूसरे से कांटेक्ट में आते हैं तो उनका साइज बदल जाता है। जैसे कि आइस और लिक्विड। आइस ठंडी होती है और लिक्विड गर्म। जब हम आइस को लिक्विड में डालते हैं तो आइस का बाहरी हिस्सा गर्म होकर बड़ा हो जाता है, लेकिन आइस के अंदर का हिस्सा ठंडा और छोटा रहता है। इससे आइस में टेंशन पैदा होता है और आइस क्रैक हो जाती है, और ये क्रैक से वो क्रैकलिंग साउंड आता है।